Assalamu alaikum, my name is Dr. Saqib Iqbal and welcome to lecture number 17. Today we will start about the hacking, what hacking is and how hacking is performed and what are the different implications of hacking. Okay, first of all, why hacking? Hacking is basically a way of getting into some other system and to find out its weak holes in its security. Now, before going into hacking, I would like to give you some details about security, what a network security is, and why do we implement it. Security is much larger than just packets, firewalls, and hackers. Well, in the security, you must have seen that web pages, this usually use packets, and the data is transferred from the server to clients in form of packets, and those packets take care of security issues, and they don't let the viruses to come into those packets. Similarly, there are firewalls which are installed on the computers, which take care of the computer from malicious viruses, and basically it is a security wall, and it knows the signature of different viruses which can come into the system and which can harm the system, and whenever such virus tries to enter into the system, it actually blocks that virus. And hacking is a way of getting into the system to find out loopholes and weaknesses. So if we talk about security in general, it is way beyond all these packets, firewalls, and hacking issues. Because security is that your system is secure. It's not only secure from outsiders, but it is also secure from the users themselves. Because sometimes you also need security from the users who are going to use that system. तो इसमें अगर हम ये कहें कि security जो है वो एक larger scope entity है, और इसको जब implement किया जाता है तो इसके अंदर सिर्फ ये नहीं देखा जाता कि बाहर से कोई intruders आएंगे और system को breach करेंगे और private data और confidential data को उठाकर वो malicious purpose के लिए use कर सकते हैं, बल्कि जो users भी होते हैं उनके अंदर भी you also have to validate them at every step, क्योंकि system के अंदर authentications होती हैं, rights होते हैं कि कौन सा user इस system को किस हद तक use कर सकता है और इसके कौन-कौन से feature use कर सकता है। तो अगर उन features के इलावा अगर वो use करेगा तो वो भी एक breach of security होगा और उसके अंदर भी issues आ सकते हैं। तो इस वजह से users की security को भी maintain करना पड़ता है। तो सिक्योरिटी में बेसिकली पॉलिसीज और प्रोसीजर्स होते हैं। सबसे पहले जब सिस्टम बनने लगता है तो सिस्टम में सिक्योरिटी को डिफाइन कर लिया जाता है। आपको मैंने पहले शायद बताया हो कि जो सबसे पहला स्टेज होता है सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में, वो रिक्वायरमेंट्स गैदरिंग और उसका एनालिसिस होता है। तो इन दैट फेज यू डिफाइन ऑल द फीचर्स व्हिच आर गोइंग टू बी इंप्लीमेंटेड इन द सिस्टम, क्योंकि ऑन द बेसिस ऑफ रिक्वायरमेंट्स व्हिच यू गेट फ्रॉम क्लाइंट्स यू डिसाइड that what will be the modules of the system, what will be different features and functionalities of the system. At the same time, you also decide that how the security is going to be implemented and what will be the different features, rules and policies which will be implemented that security. So at that point, you comprehensively decide the security policies for the system. इसी तरह liabilities and laws भी होते हैं, क्योंकि सिस्टम ने जहां पर इंप्लीमेंट होना है, सबसे पहले अगर लायबिलिटीज की बात करें तो ये उसी तरह राइट्स में आ जाता है कि यूजर्स जो होंगे वो डिफरेंट किस्म के होंगे। एक डेटा एंट्री यूजर हो सकता है जो कि सिर्फ डेटा को एंटर करता है सिस्टम के अंदर। अगर आप इसको नादरा के पर्सपेक्टिव में देखें तो आपने देखा होगा कि जब आप अप्लाई करने के लिए जाते हैं अपना कार्ड, तो वहां पर डेटा एंट्री ऑपरेटर्स बैठे होते हैं, दे विल टेक योर डेटा, पुट इनटू द सिस्टम, and this is their only job.
So they are not concerned with the back-end issues which are going into the system, and how the security is being implemented, how the database is being maintained, and how are the different other issues which are implemented within the system, such as business logics. So they don't have to care about that. So their job is just to enter data. इसी तरह नादरा में फिर उनसे ऊपर जो होंगे वो मैनेजर्स होंगे. अब मैनेजर का काम क्या होता है कि दे टेक केयर ऑफ द डेटा विच हैज़ बीन एंटर्ड बाय द डेटा एंट्री ऑपरेटर्स. सो दे लुक एट दैट डेटा दैट हैज़ हैव दैट डेटा बीन एंटर्ड करेक्टली एंड इज इट देयर एनी इशू रिलेटेड टू डेटा. एंड दे ऑल्सो लुक एट सम अदर इशूज एज वेल सच एज that all the people who are using that computer, they are using that within their rights. फिर इनके अलावा एक एडमिनिस्ट्रेटर होता है, तो उसका काम होता है कि इफ देर आर एनी काइंड ऑफ इश्यूज रिलेटेड टू सिक्योरिटी, रिलेटेड टू वर्किंग एफिशिएंसी, परफॉर्मेंस ऑफ द सिस्टम, तो वो उन पे नजर रखते हैं. तो अब अगर आप देखें कि देर आर डिफरेंट पीपल एंड दे हैव गॉट डिफरेंट लायबिलिटीज, दे हैव डिफरेंट रिस्पॉन्सिबिलिटीज विद द सिस्टम. सो सिक्योरिटी के अंदर ये भी देखा जाता है कि हर बंदा सिर्फ अपने डोमेन के अंदर काम कर रहा है और वो उस डोमेन से बाहर काम नहीं कर रहा. यानी डेटा एंट्री ऑपरेटर जो है वो नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर का काम नहीं कर रहा, सिमिलर जो नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर है वो मैनेजर के राइट्स को यूज नहीं कर रहा. तो इसके अंदर आपको इन सारी चीजों का ख्याल रखना पड़ता है और इनके लिए रूल्स पॉलिसीज डिफाइन करनी पड़ती हैं. सिमिलरली लॉज भी होते हैं डेफिनेटली, अगर विद इन कंट्री लॉज भी होते हैं और ऑर्गेनाइजेशनल लॉज भी होते हैं, तो उसके अंदर रहते हुए उस डेटा के अंदर एंट्री करवानी है. ठीक है, अब उन लॉज को मेंटेन करना है. फॉर एग्जांपल लॉज के अंदर अगेन राइट्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज आती हैं. ठीक है, और उसका यूजेज आता है कि विद इन द लॉ यूजेज किया जाए, और इसके अलावा लॉज के अंदर आता है कि आप उस डेटा को किसी के सामने डिस्क्लोज नहीं करेंगे या उस डेटा को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर नहीं करेंगे. अब फॉर एग्जांपल अगर नादरा के ही एग्जांपल लें कि उसके जितने भी वहां सर्वर्स पड़े होते हैं उनके ऑफिसेज के अंदर, दे ऑल हैव गॉट वेरी सेंसिटिव डेटा एंड दैट डेटा शुड नॉट बी अपलोडेड ऑन द इंटरनेट, इट शुड नॉट बी ट्रांसफर टू सम अदर सर्वर और टू सम अदर कंप्यूटर. सो दिस इज द लॉ विच यू हैव टू इम्प्लीमेंट विद इन दैट ऑर्गेनाइजेशन, दैट डेटा हैज टू बी प्रोटेक्टेड. अब ह्यूमन बिहेवियर पैटर्न्स भी डिफाइन करने पड़ते हैं. ये भी फिर उसी से ही रिलेटेड है कि कौन कौन से यूजर्स उसके इन्वॉल्व हैं और वो किस तरह का डेटा यूज करते हैं. तो यू हैव टू टेक केयर ऑफ द ह्यूमन इंटरेक्शन विद द सिस्टम एज वेल. कॉरपोरेट सिक्योरिटी प्रोग्राम्स एंड इम्प्लीमेंटेशन. अब इसके अंदर यहां से फिर ये तो थी अब तक जितनी हमने बातें की, ये उसकी रूल्स और पॉलिसीज थी जो कि सिक्योरिटी के हवाले से आप इम्प्लीमेंट करते हैं. फिर उसमें सिक्योरिटी को मेंटेन करने के लिए उसके अंदर प्रोग्राम्स इंस्टॉल किए जाते हैं, सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किए जाते हैं. ठीक है, अब वो सॉफ्टवेयर जो होते हैं उनका यही काम होता है कि वो किसी किस्म का जो वायरस है या ट्रोजन हॉर्सेज हैं या स्पाईवेयर्स हैं, इस तरह की जितनी भी सॉफ्टवेयर्स हैं जो कि सिस्टम के लिए हार्मफुल हो सकते हैं, उनसे सिस्टम को महफूज रखना. अब ये पॉलिसीज के बाद का स्टेप है कि आप किस किस्म का प्रोग्राम इंस्टॉल करते हैं, और वो प्रोग्राम जो है वो टोटली फोकस्ड होना चाहिए उस डेटा के ऊपर जो सिस्टम के अंदर पड़ा है, क्योंकि डिफरेंट काइंड ऑफ डेटा के लिए यू नीड डिफरेंट काइंड ऑफ सिक्योरिटी प्रोग्राम्स. और फिर इसके अंदर ये बात भी डिसाइड करनी होती है कि कंप्यूटर्स किस तरह के होंगे, वेदर दे विल बी डेस्कटॉप कंप्यूटर्स और दे विल बी ऑनलाइन कंप्यूटर्स, आई मीन दे आर कनेक्टेड विद द ऑनलाइन नेटवर्क्स, whether they are connected to some other server which is located at the remote location, because even in that case the communication will be done online. Ya phir agar systems ne internet use karna hai to ye bhi define karna hai ki wo internet jo hai uske sath kitna connect hoga aur kaun kaun se pages connect honge. Uski baat ye hai basically ki internet ke upar se different viruses attack kar sakte hain system ke upar, और अगर आप दूसरे सिस्टम से बात करें तो वहां के डिफरेंट वायरसेस हैं. फॉर एग्जांपल अगर आप कोई एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव अटैच करते हैं
सिस्टम के साथ, तो वो एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव के अंदर कुछ वायरसेस हो सकते हैं, तो वो दे आर स्लाइटली डिफरेंट फ्रॉम दोज विच आर गोइंग टू कम फ्रॉम इंटरनेट. तो आपको ये भी देखना है कि व्हाट काइंड ऑफ सिक्योरिटी प्रोग्राम वुड बी मोर सूटेबल फॉर द सिस्टम. टेक्निकल एस्पेक्ट्स फिर हमने देखते हैं कि फायरवॉल्स कैसी होनी चाहिए. अगेन फ्रॉम द सिक्योरिटी प्रोग्राम देर इज अ फायरवॉल एज वेल. नाउ फायरवॉल इज ऑल्सो गिवन बाय द विंडोज, लेकिन इसके अलावा भी फायरवॉल्स अवेलेबल हैं जो कि आप इंस्टॉल कर सकते हैं. फायरवॉल को आप एज ए वॉल कंसिडर करें कि इसके साथ ये एक वॉल होती है जो कि सिस्टम के और जो बाहर के जो सर्वर्स होते हैं और कंप्यूटर्स होते हैं उनके दरमियान है. तो इफ देर इज एनीथिंग कमिंग फ्रॉम अदर कंप्यूटर्स और इज इट कमिंग फ्रॉम ऑनलाइन, दैट वॉल प्रोटेक्ट्स द कंप्यूटर फ्रॉम सच काइंड ऑफ थिंग्स. और फिर इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम्स. इंट्रूजन डिटेक्शन का मतलब ये है कि ऐसे सॉफ्टवेयर जो कि ये देखें कि कोई इंट्रूड तो नहीं कर रहा. इंट्रूड से मतलब ये होता है, क्योंकि वो हैकिंग में ही आता है, अभी हम डिटेल में पढ़ेंगे कि हैकिंग में इंट्रूजन किसे कहते हैं और इंट्रूजन कैसे हो सकती है. इंट्रूजन बेसिकली होती है कि जब कोई ऐसा बंदा जिसको प्रिविलेजेस नहीं दिए गए और जिसके राइट्स नहीं है, वो सिस्टम के अंदर एंटर होने की कोशिश करता है. अब ऐसे सॉफ्टवेयर अवेलेबल हैं विच कैन टेक केयर ऑफ दिस काइंड ऑफ थिंग एज वेल. क्यों? क्योंकि जो भी बंदा उस सिस्टम के अंदर एंटर होने की कोशिश करेगा उसको डिटेक्ट करना काफी आसान है, क्योंकि वो फॉर एग्जांपल अगर वो पासवर्ड क्रैक करने की कोशिश करेगा तो पासवर्ड क्रैक करते वक्त वो 3-4 मरतबा जरूर अटेम्प्ट करेगा, या मे बी इससे भी ज्यादा करे. तो इस तरह के जो सिस्टम्स होते हैं वो इस चीज का ख्याल करते हैं कि हाउ मेनी स्ट्राइक्स दैट पर्सन इज डूइंग, हाउ मेनी अटेम्प्ट्स इज मेकिंग. सो दे टेक केयर ऑफ दैट. इफ देर आर मोर देन सम लिमिटेड अटैक्स ऑन द कंप्यूटर, इट मीन दैट समबडी इज ट्राइंग टू इंट्रूड इनटू द सिस्टम. और इसके अलावा बाकी भी ऐसी एक्टिविटीज होती है इंट्रूडर्स की जो कि मशकूक होती हैं और वो पता चल जाती हैं. फॉर एग्जाम्पल अगर कोई यूजर जो है वो इसके लॉग्स को इस्तेमाल करना चाहे सॉफ्टवेयर के कंप्यूटर के, या इसके कंप्यूटर के जहां सिक्योरिटी इम्प्लीमेंट हुई हुई है उन फाइल्स को चेंज करने की कोशिश करे, या सिस्टम रिलेटेड जितनी फाइल्स हैं उनको चेंज करने की कोशिश करे, तो यहां से पता चल जाएगा कि जो ये बंदा है इसके पर्पज मलेशियस है और ये इंट्रूजन करने की कोशिश कर रहा है. तो इस तरह के सॉफ्टवेयर्स के अंदर ये वाली टेक्निक्स बताई हुई होती हैं कि अगर इस तरह का काम हो तो देन रेड फ्लैग शुड गो ऑन, तो इसका पता होना चाहिए कि भाई इंट्रूजन हो रही है सिस्टम के अंदर. सिमिलरली प्रॉक्सीज भी ख्याल रखती हैं, ठीक है, और जिस तरह मैंने पैकेट्स का हवाला दिया था आपको. अच्छा, अब इनक्रिप्शन भी होती है कि आप डेटा को इनक्रिप्ट कर सकते हैं और उसके ऊपर पासवर्ड लगा सकते हैं, उसके ऊपर कोई चेक्स लगा सकते हैं. तो जब भी कोई उस यूजर उसको डेटा को इस्तेमाल करने लगेगा तो उससे पहले उस डेटा को डीक्रिप्ट करना पड़ेगा. तो इनक्रिप्शन बहुत सारी स्ट्रेटजीज हैं जो कि कंप्यूटर साइंस में अवेलेबल है, और इसके डिफरेंट सॉफ्टवेयर्स भी अवेलेबल हैं. फॉर एग्जांपल एक फोल्डर है जिसके अंदर आप इम्पोर्टेंट डेटा और सेंसिटिव डेटा रखते हैं, एंड इफ यू वांट टू हैव सम काइंड ऑफ इनक्रिप्शन ऑन दैट डेटा, तो सिंपली आप विद द यूजेज ऑफ दैट सॉफ्टवेयर विच डज इनक्रिप्शन, उसके थ्रू आप उसके ऊपर इनक्रिप्शन लगाएं, तो व्हेनेवर अ यूजर वांट्स टू यूज दैट डेटा विद इन दैट फोल्डर दे विल हैव टू डीक्रिप्ट इट फर्स्ट एंड देन दे कैन यूज इट. इसी तरह एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है, ठीक है, जो कि स्पेसिफिकली वायरसेस के खिलाफ काम करते हैं. एंटीवायरसेस में होता क्या है बेसिकली कि इनके अंदर एक डेटाबेस होता है तमाम वायरसेस का, ठीक है. वो डेटाबेस के अंदर ये होता है कि इस टाइम एग्जिस्टिंग ये वाले वायरसेस मौजूद है. फिर जब भी कोई वायरस या कोई सॉफ्टवेयर आता है, बेसिकली जब आप सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं तो जो एंटीवायरस सॉफ्टवेयर होता है वो उस सॉफ्टवेयर को अपने डेटाबेस के साथ मैच करता है. तो वहां से अगर पता चल जाता है कि अगर डेटाबेस के अंदर, क्योंकि डेटाबेस के अंदर तो वायरसेस रिकॉर्ड हैं, तो वो टैली करते हैं कि जो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो रहा है अगर वो डेटाबेस के किसी वायरस के साथ मिलता जुलता है तो उस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल होने ही नहीं देते, या वो एक फ्लैग दे देते हैं कि ये सॉफ्टवेयर जो है वो सिस्टम के लिए हार्मफुल हो सकता है. अब इसके अंदर जाहिर बात है कि चूंकि
कंप्यूटर साइंस और इंटरनेट जो है ये एक ग्लोबलाइज्ड फिनोमेना है. तो देर आर सो मैनी मिलियंस ऑफ पीपल हु आर वर्किंग ऑन कंप्यूटर एंड दे आर मेकिंग वायरसेस, न्यू वायरसेस एवरी डे. तो यू हैव टू कीप योर डेटा बेस विद इन दैट एंटीवायरस सॉफ्टवेयर अपडेटेड कि उसके अंदर तमाम न्यू वायरसेस की भी इंफॉर्मेशन मौजूद हो. इसलिए अगर आपने कभी एंटीवायरस यूज किया हो तो आपने देखा होगा कि वो बार बार अपग्रेड की ऑप्शन देता है, और अगर आपका सिस्टम इंटरनेट के साथ कनेक्टेड है तो वो बार बार उसको अपग्रेड करता भी है. तो वो इसीलिए होता है क्योंकि नए वायरसेस मार्केट में आ रहे हैं और बड़ी तेजी से आ रहे हैं. अब हैक्स, क्रैक्स और अटैक्स, अब इनके अंदर हैक्स, क्रैक्स और अटैक्स का भी ख्याल रखना पड़ता है. हैकिंग और क्रैकिंग में फर्क है, हालांकि इनका फिनोमेना जो बेसिक फिनोमेना है वो सेम है, लेकिन इसके अंदर फर्क है वो मैं अभी थोड़ी देर में आपको डिफाइन करूंगा. सिमिलरली अटैक्स जो है वो भी इसी जुमरे में ही आते हैं कि अटैक्स एक ह्यूमन बीइंग की तरफ से भी हो सकते हैं, किसी प्रोग्रामर की तरफ से भी हो सकते हैं, और ये किसी और कंप्यूटर की तरफ से भी होते हैं. तो इसको भी अटैक ही कहते हैं जब एक आप एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव अपने सिस्टम के साथ लगाएं और उसमें से एक सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिकली आपके हार्ड डिस्क के अंदर इंस्टॉल होना चाहता हो. तो दिस इज व्हाट अटैक इज. और अटैक कोड भी फ्रॉम सम अदर सर्वर और फ्रॉम सम अदर कंप्यूटर विच इज कनेक्टेड विद योर कंप्यूटर, दैट इफ सम सॉफ्टवेयर wants to install itself within your computer, or if you are connected with the internet and some software is coming into your system, or some software wants to be downloaded from a website, so this is also an attack. So these are the technical aspects which you have to care about when you talk about security. अब ये जो मैंने सारी बातें की हैं, इनका मकसद क्या है? इनका मकसद ये है कि security को समझना. Security सिर्फ एंटीवायरस इंस्टॉल करने को नहीं कहते, या किसी किस्म के ऐसे सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने के जो कि फायरवॉल हो या आपके वायरसेस को दूर रखे आपके कंप्यूटर से, बल्कि या फिर सिक्योरिटी सिर्फ इसे भी नहीं कहते कि आप कोई यूजर्स के पासवर्ड और यूजर नेम डिफाइन कर लें तो आपका सिस्टम सिक्योर हो गया, बल्कि सिक्योरिटी इज अ लार्जर फिनोमिना. एंड व्हेन यू टॉक अबाउट सिक्योरिटी यू लुक एट ऑल दीज इश्यूज, ठीक है, जिसमें पॉलिसीज और प्रोसीजर्स भी आते हैं, जिसमें लायबिलिटीज लॉज भी हैं, ह्यूमन बिहेवियर पैटर्न भी है कि जो उसके साथ इंटरेक्शन हो रही है यूजर्स की सूरत में वो किस तरह की है, और कौन कौन से यूजर कंप्यूटर के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं, एंड व्हाट आर देयर रोल्स एंड वेदर देयर रोल्स हैव बीन प्रॉपरली डिफाइंड बिफोर द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द सिस्टम और नॉट. सिमिलरली कॉर्पोरेट सिक्योरिटी प्रोग्राम एंड इम्प्लीमेंटेशन. अब एंटीवायरसेस कुछ और होते हैं कॉर्पोरेट सिक्योरिटी प्रोग्राम्स में. एक कॉर्पोरेट जब सिक्योरिटी इंस्टॉल करती है अपने नेटवर्क के अंदर, तो वो कुछ कस्टमाइज सॉफ्टवेयर भी इंस्टॉल करती है. एक तो वो हैं जो कि ऑफ द शेल्फ मार्केट से मिल जाते हैं, और कुछ सॉफ्टवेयर ऑर्गेनाइजेशन अपने भी इंस्टॉल करती है या बनवाती है अगर एक कॉरपोरेशन बड़ी है. और जिस तरह आगे नादरा की मिसाल है, तो उन्होंने डेफिनेटली कुछ कस्टमाइज एंटीवायरसेस या सिक्योरिटी रिलेटेड प्रोग्राम्स भी जरूर बनवाए हुए होंगे और इम्प्लीमेंट किए हुए होंगे. सिमिलरली देर आर सम टेक्निकल एस्पेक्ट्स एज वेल जिसका आपको ख्याल करना पड़ता है जब आप सिक्योरिटी इम्प्लीमेंट करते हैं. तो ये सारे स्टेप्स हैं जो आप लेते हैं, उसके बाद आप कह सकते हैं कि आपकी जो सिक्योरिटी है सिस्टम की वो इम्प्लीमेंट हो चुकी है और इट इज इन ऑर्डर. Understanding hacking tools and how attacks are carried out is only one piece of the puzzle. तो अगर सिर्फ ये समझना कि हैकिंग किसे कहते हैं और हैकिंग टूल कौन कौन से होते हैं और कैसे अटैक्स कैरिड आउट किए जाते हैं, ये तो सिर्फ एक छोटा सा एस्पेक्ट है. तो अगर आप ब्रॉडर टर्म में देखें, सिक्योरिटी इज अ बिगर फिनोमेना, ठीक है, उसके अंदर बहुत सारी बातें शामिल है. अब हम हैकिंग पे आते हैं कि हैकिंग कहते किसे. The process of attempting to gain or successfully gaining unauthorized access to computer resources for the purpose of help or secure system is called hacking. अब hacking दो किस्म की है. इसमें थोड़ा सा मैं आपको बताऊं तो जब भी आप इसके मुतालिक पढ़ेंगे तो इसके different angle से hacking को बताया जाता है. हालांकि hacking जो है वो positive है और क्रैकिंग नेगेटिव है, लेकिन क्रैकिंग की टर्म इतनी ज्यादा यूज नहीं होती, तो मेजॉरिटी ऑफ पीपल दे यूज दिस टर्म्स इंटरचेंजेबली और वो हैकिंग को ही क्रैकिंग कहते हैं.
तो हैकिंग को बुरा ही समझा जाता है कि हैकर जो होते हैं वो कंप्यूटर के अंदर इंट्रूड करके और इसको ब्रेक करके और इसको अपने मकसद के लिए यूज करते हैं या इसमें से डेटा चोरी करते हैं। हालांकि जब हैकिंग बनाई गई थी तो हैकिंग बेसिकली क्रैकिंग को बचाने के लिए बनाई गई थी, ठीक है। अब हैकिंग का मकसद ये था कि जो स्पेशलिस्ट होते थे उनको बिठा दिया जाता था एक न्यूली डेवलप्ड सिस्टम के सामने कि एक सॉफ्टवेयर बना लिया गया है, उसके अंदर सिक्योरिटी इंप्लीमेंट कर दी गई है, उसमें वो तमाम लॉज एंड पॉलिसीज इंप्लीमेंट कर दी गई है। अब एक हैकर होता था, एक प्रोफेशनल प्रोग्रामर होता था, उसको बिठाया जाता था एंड ही नोज एवरीथिंग अबाउट नेटवर्किंग एंड अबाउट प्रोग्रामिंग, अबाउट कोडिंग, अबाउट सिक्योरिटी। सो ही इज अ वेरी स्पेशलिस्ट पर्सन, एक्सपर्ट पर्सन। तो वो जब सिस्टम के ऊपर बैठता था तो वो सिस्टम के ऊपर डिफरेंट टेस्ट्स करता था, ठीक है, और करता है। बल्कि मतलब ऐसे हैकर्स अब भी मौजूद हैं, लेकिन मैं बात कर रहा हूँ जब ये शुरू में ये टर्म स्टार्ट हुई। तो उसको उन्होंने स्पेशलिस्ट को बिठा के उसको कहा कि आप इसके ऊपर मुख्तलिफ टेस्ट करें और देखें कि कहीं पे सिक्योरिटी लैप्सेस तो नहीं है, कहीं लूप होल्स तो नहीं है, कहीं वीकनेसेस और लिमिटेशंस तो नहीं है। तो वो उनको आइडेंटिफाई करने की कोशिश करता था डिफरेंट अटेम्प्ट्स के जरिए, और फिर उसके जहन में ये होता था कि वो इस पर्सपेक्टिव से देखता था कि जब एक बंदा आएगा और कंप्यूटर के अंदर इंट्रूड करने की कोशिश करेगा तो वो किन किन चीजों को यूज कर सकता है, वो सिस्टम के अंदर घुसने के लिए कौन कौन से रास्ते इख्तियार कर सकता है, वो पासवर्ड को क्रैक करने के लिए क्या तरीके अडॉप्ट कर सकता है। तो वो सारे लूप होल्स देखता था कि कहीं ऐसी जगह है तो नहीं कि ऐसा बंदा कामयाब हो जाए जो सिस्टम के अंदर घुसने की कोशिश करे। तो वो असल में उस अटैकर की नजर से सिस्टम की टेस्टिंग करता था, उसे हैकर कहते हैं, ठीक है। वहां से हैकिंग की बात स्टार्ट हुई है। तो अब अनऑथराइज्ड एक्सेस टू कंप्यूटर पर्पसेस, अब देखो उसका काम यही होता था कि वो सिस्टम के अंदर घुसे और अनऑथराइज्ड घुसे, ठीक है ना, मतलब यूजर नेम पासवर्ड ना करे, बल्कि वो ऐसा तरीका करे कि उसे यूजर नेम पासवर्ड पता भी ना हो और वो सिस्टम के अंदर चला जाए और सिस्टम के अंदर उसके पास प्रिविलेजेस भी ना हो, राइट्स भी ना हो, और वो वहां से डेटा को स्टील करे और अपने पर्पस के लिए यूज करे। तो अनऑथराइज्ड, तो एक ऐसे एक्सपर्ट को सिस्टम दे दिया जाता है और उसे कहा जाता है कि अब हमें अब आपको यूजर नेम पासवर्ड नहीं बताएंगे, हम ये नहीं बताएंगे कि इसके अंदर सिक्योरिटी कैसे इंप्लीमेंट हुई हुई है, अब आपका काम है कि सिस्टम के अंदर ब्रेक इन करें और इसमें से डेटा उठाने की कोशिश करें। तो जब वो ब्रेक इन करता था तो इसी दौरान उसे पता चलता जाता था, अगर वो ब्रेक इन कर लेता था तो इसका मतलब है कि सिस्टम के अंदर वाकई लूप होल्स है और इसकी सिक्योरिटी वीक है, और वो जिस तरीके से ब्रेक इन करता था फिर उसको रिपेयर किया जाता था, यानी उसको फिर रीप्रोग्राम करके उसकी सिक्योरिटी को इंश्योर किया जाता, ठीक है। तो दिस इज अनदर, हैकिंग इज अनदर वे ऑफ टेस्टिंग द सिस्टम। अब हिस्ट्री ऑफ हैकिंग जो है वो काफी पुरानी है। 66 में रॉबर्ट मॉरिस, ये बड़ा मशहूर है इसमें हैकिंग में, इंट्रोड्यूसेस द कॉन्सेप्ट ऑफ सेफ हैकिंग। तो बेसिकली शुरू में तो ये सेफ हैकिंग के तौर पर ही यूज हुई थी कि एक्सपर्ट सिस्टम के अंदर ब्रेक इन करने की कोशिश करते हैं। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे कि आप एक तीसरे बंदे की ओपिनियन लेते हैं, ठीक है, आप एक काम करते हैं और उस काम को आप एक और बंदे को दिखाते हैं जिसको जिसने उस काम को होते हुए कभी नहीं देखा, तो आप उसको कहते हैं कि हाँ अब इसको आप क्रिटिकल नजर से देखें, ठीक है, और इसके अंदर, क्योंकि जो बंदा खुद काम करता है उसको अपने काम में गलती नजर नहीं आती, ठीक है, वो समझता है कि मेरा काम परफेक्ट है। जब तक वो किसी और दूसरे की ओपिनियन नहीं लेगा तो दूसरे बंदे को वो गलतियां नजर आएंगी जो आपको नहीं नजर आएंगी। इसीलिए प्रूफ रीडिंग का कॉन्सेप्ट भी है कि आपने एक थीसिस लिखा है, प्रोजेक्ट पे काम किया है, तो आप अपने साथियों को दिखाएं, ठीक है, उनसे आप पूछें कि इनके अंदर क्या मिस्टेक्स हैं, और वो डेफिनेटली वो वाली मिस्टेक्स आइडेंटिफाई करेंगे जो आपने ओवरलुक कर दी है, क्योंकि आपने तो काम किया है, आप उसको उस नजर से देखते हैं, बनाने वाले की नजर से। तो 66 के अंदर रॉबर्ट मॉरिस ने एक सेफ हैकिंग की टर्म स्टार्ट की और उसने उसके कुछ रूल्स बताए। सिमिलरली डेवलपमेंट इन द फील्ड ऑफ हैकिंग हुई 69 के अंदर, उसमें ज्यादा हैकर्स जो है एक्सपर्ट्स हैं वो मार्केट में आने शुरू हो गए
और लोगों ने अपने सॉफ्टवेयर बना के उनसे मदद लेनी शुरू कर दी कि आप इसके अंदर अनऑथराइज्ड एक्सेस करने की कोशिश करें। फिर 1990 में इलेक्ट्रॉनिक फ्रंटियर फाउंडेशन वॉज फाउंडेड। अब इसके अंदर पूरी एक फाउंडेशन बनाई गई 1990 में जो कि हैकर्स की थी, और 95 में मार्क एंडरसन एंड एरिक रिलीज मोजिक। अब मोजिक जो था वो एक ब्राउजर था शुरू में, और उस ब्राउजर के अंदर ये चीज इम्प्लीमेंट की हुई थी कि उसके अंदर राइट्स जो हैं और उसके अंदर सिक्योरिटी जो है वो बड़ी टाइट होती थी, और मार्क एंडरसन और एरिक जो थे वो उसको बनाने वाले थे और वो बेसिकली हैकर्स थे, तो वो हैकर्स के पर्सपेक्टिव से उन्होंने एक बड़ा ही सिक्योर किस्म का ब्राउजर बनाया 1995 में। ओके, हु इज हैकर? हैकर इज नॉट साइबर क्रिमिनल बट ही इज द वेरी इंटेलिजेंट पर्सन, जिस तरह मैंने बताया, हु यूजेस हिज नॉलेज इन कंस्ट्रक्टिव मैनर टू सिक्योर सिस्टम एंड नेवर डैमेज डेटा। ठीक है, तो वो एक इंटेलिजेंट पर्सन होता है और एक्सपर्ट बंदा होता है, उसको फील्ड का कंप्लीट नॉलेज होता है और उसे ये पता होता है कि सिस्टम के अंदर एंटर कैसे होना है अनऑथराइज तरीके से। देखिए, कोई भी चीज़ अनब्रेकेबल नहीं होती, और जब भी सॉफ्टवेयर में सिक्योरिटी इम्प्लीमेंट की जाती है तो आप कभी नहीं कह सकते कि ये 100% सिक्योर है और ये सिक्योरिटी ब्रेक नहीं हो सकती, इसके ब्रीचिंग नहीं हो सकती, क्योंकि अगर एक चीज़ बनाई गई है तो उसके बनाने का एक कोड है और वो कोड लिखा हुआ है सॉफ्टवेयर के उसके अंदर, सॉफ्टवेयर के अंदर भी और सिस्टम के अंदर भी। तो अब अगर हैकर एक ऐसा बंदा हो कि जो उसके कोड तक एक्सेस कर ले तो वो कोड को इजीली समझ सकता है, क्योंकि वो उसको एक्सपर्ट, हैकर होते भी एक्सपर्ट ही हैं, इंटेलिजेंट पर्सन होते हैं, वो कोड को समझ लेते हैं और कोड में, जिन लाइन ऑफ कोड में ये बात लिखी हुई है कि इसके अंदर सिक्योरिटी कैसे इम्प्लीमेंट होनी है, तो उनका काम होता है वो सिंपली उन लाइन ऑफ कोड को चेंज कर दे। ठीक है, तो वो सिक्योरिटी ऑटोमेटिकली ब्रीच हो जाएगी, ब्रेक हो जाएगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर उसके अंदर वो लिख दें कि पासवर्ड मैटर नहीं करता, ठीक है, पासवर्ड जहां पे ट्रू लिखा हुआ है वहां पासवर्ड फॉल्स कर दें, तो फिर अब हैकर जो होगा वो जैसे ही लॉग इन करने की कोशिश करेगा उससे पासवर्ड सिस्टम मांगेगा ही नहीं और वो उसके अंदर चला जाएगा। ठीक है, तो इसके लिए आप देखें, पहले प्रायर नॉलेज होना चाहिए कि लाइन्स ऑफ कोड कौन सी हैं और सिक्योरिटी के लिए कौन सी है, और फिर आपको उस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में एक्सपर्टीज होनी चाहिए कि आप उस लैंग्वेज के अंदर बैठ के कैसे चेंज कर सकते हैं और उसके अंदर फिर नई कोडिंग कैसे कर सकते हैं। तो ये सिर्फ उसी सूरत में होगा जब एक बहुत ही एक्सपर्ट बंदा होगा जिसको उस फील्ड का, उस डोमेन का नॉलेज होगा और उसे ये पता होगा कि सिक्योरिटी की लाइन ऑफ कोड लिखी कैसे जाती है। अब वो ना सिर्फ नेटवर्क से रिलेटेड बातें जानता होगा बल्कि वो प्रोग्रामिंग के मुतालिक भी उतना ही एक्सपर्ट होगा और उसे पता होगा कि कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज हुई हुई है और इस लैंग्वेज में किस जगह सिक्योरिटी का कोड लिखा हुआ होगा। वो सिंपली सिर्फ उस जगह पर जाएगा और उसके अंदर सिक्योरिटी कोड को ब्रेक कर देगा। ठीक है, ही नोज ऑल अबाउट द ऑपरेटिंग सिस्टम एंड डिफरेंट होल्स इन द सिस्टम। तो उसे ना सिर्फ इसका पता होता है बल्कि ऑपरेटिंग सिस्टम का भी बड़ी अच्छे तरीके से पता होता है। ठीक है, अब ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो विंडोज है। ठीक है, अब विंडो भी अलाउ नहीं करती आपको कि अगर कोई सिक्योरिटी चेक्स हैं किसी फाइल के ऊपर या किसी सॉफ्टवेयर के ऊपर, तो विंडो भी अलाउ नहीं करेगी कि आप उस चेक्स को ब्रीच करें और कोड को एक्सेस करें। तो कोड तो वैसे भी एक्सेस नहीं होता, अगर एक सॉफ्टवेयर ओपन सोर्स नहीं है तो उसका कोड आप एक्सेस नहीं कर सकते। सिर्फ ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर ऐसे होते हैं जिनके कोड उनके साथ आते हैं और आप उनको चेंज भी कर सकते हैं, उनके अंदर एडिशन भी कर सकते हैं, एक्सटेंशन कर सकते हैं, लेकिन तमाम सॉफ्टवेयर का ऐसा नहीं होता। तो अब उस सॉफ्टवेयर के कोड को एक्सेस करना जिसके अंदर सिक्योरिटी इम्प्लीमेंट हुई हुई है और वो ओपन सोर्स नहीं है, तो ये वाकई एक बड़ा काम है। अब उसके अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम ही फर्स्ट ऑफ ऑल आपके सामने हर्डल बन जाता है, और आपको पता होगा कि ऑपरेटिंग सिस्टम की अपनी एक फायरवॉल होती है, ठीक है, विंडो डिफेंडर जिसे कहते हैं। तो वो विंडो डिफेंडर आपको किसी भी इंस्टॉल्ड सॉफ्टवेयर के अंदर एंटर नहीं होने देता। तो सबसे पहले तो आपने उस वॉल को ब्रेक करना होता है, उस विंडो डिफेंडर के अंदर एंटर होना होता है। तो इसलिए आपको पहले ऑपरेटिंग सिस्टम का भी पता होना चाहिए और उसके भी लूप होल्स पता होने चाहिए, और फिर उसके सॉफ्टवेयर के लूप होल्स
पता होने चाहिए कि एक सॉफ्टवेयर जब बनता है तो उसके अंदर कहाँ कहाँ वीकनेसेस हो सकती हैं, कौन कौन से एरियाज हैं जिनके थ्रू आप सॉफ्टवेयर के अंदर एंटर हो सकते हैं और फिर उसके अंदर चेंजेस कर सकते हैं या कोड को चेंज कर सकते हैं। ओके, हु इज क्रैकर? अब देखें, हैकर इज समबडी एल्स एंड क्रैकर इज अनदर पर्सन। पर्सन हु एंटर्स इनटू अदर सिस्टम एंड वायलेट द सिस्टम, डैमेज द डेटा, क्रिएट हैवक इज कॉल्ड हैकर। अब वैसे दोनों काम के लिहाज से हैकर और क्रैकर सेम है, लेकिन क्रैकर वो बंदा है जो कि अटैकर है और जो कि सिस्टम के अंदर अनऑथराइज्ड एक्सेस कर रहा है सिर्फ इस मकसद के लिए कि वो सिस्टम को डैमेज कर सके या उसमें से कुछ डेटा उठा सके या उसको उसकी किसी चीज को फेल कर सके या उसके अंदर कोई वायरस रख सके। तो अब वो उसका मलिशियस पर्पज है, ठीक है, और वो उसका जो उसकी जो नीयत है वो सिस्टम के अंदर इंट्रूड करने की है और सिस्टम के अंदर अपने मकसद के लिए चेंजेस करने की है। लेकिन हैकर का काम है वो सिस्टम को टेस्ट करने के लिए, लेकिन काम दोनों का सेम है, दोनों ने उसके अंदर अनऑथराइज्ड एक्सेस करना है। नाउ क्रैकर इज साइबर क्रिमिनल। क्रैकर जितने भी हैं वो क्रिमिनल्स होते हैं और वो मुख्तलिफ जो कॉरपोरेशन हैं, ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनके सिस्टम के अंदर एंटर होते हैं, वहां से डेटा एक्सेस करने की कोशिश करते हैं या उनके बैंक डिटेल्स हासिल करने की कोशिश करते हैं। सिमिलरली या वो बैंकिंग सॉफ्टवेयर के अंदर एंटर होते हैं कि वहां से वो ट्रांसफर कर सके मनी क्रिमिनल वे से दूसरे अकाउंट्स के अंदर, या फिर वो इंडिविजुअल लोगों के भी सॉफ्टवेयर में या इंडिविजुअल लोगों के ईमेल के थ्रू या ये जितने स्पाईवेयर्स होते हैं इनके पीछे क्रैकर्स बैठे होते हैं। अब क्रैकर अगर आप इंग्लिश में इस लफ्ज को डिफाइन करें तो इसका मतलब है कि डिकोड करना, क्रैक करना, कि आप किसी चीज को डेसिफर करें, किसी चीज को समझें। अगर किसी चीज पे कोई कोडिंग हुई है तो आप उसे डिकोड करें। तो क्रैक करना यानी ब्रेक करना और डिकोड करना, ठीक है, इन दोनों जुमरों में इस्तेमाल होता है, ब्रेक करने में भी या डिकोड करने में, यानी किसी बात को समझने में भी, ठीक है। तो अब वो सिस्टम को क्रैक करते हैं यानी उसको या तो डिकोड करते हैं अगर उसके ऊपर कोई कोडिंग हुई हुई है, या उसको ब्रेक करते हैं और उसकी जो सिक्योरिटी होती है उसको ब्रेक करते हैं और सिस्टम के अंदर एंटर होते हैं और वो मलेशियस पर्पस के लिए और क्रिमिनल पर्पस के लिए होते हैं और वो उसमें से डेटा ट्रांसफर करते हैं या अपनी मर्जी की इंफॉर्मेशन लेते हैं या उसके अंदर किसी हार्डवेयर को डैमेज करते हैं। दे कैन इजिली बी आइडेंटिफाइड बिकॉज देयर एक्शंस आर मलेशियस। अब उनको इजिली आइडेंटिफाई किया जा सकता है क्योंकि अगर एक बंदा सिस्टम के अंदर अनऑथराइज्ड इसलिए आता है कि वो सिस्टम को नुकसान पहुंचा सके तो उसको आइडेंटिफाई करना आसान है, तो आप इजिली उनको कह सकते हैं कि ये क्रैकर है। लेकिन हैकर का काम उसको डिस्ट्रॉय करना नहीं है, ठीक है, एंटर वो भी इसी तरह ही होता है अनऑथराइज्ड, लेकिन उसका काम सिर्फ उन लूप होल्स को देखना है, फिर वो उसी तरह वापस आ जाता है, ना वो कोई डेटा ट्रांसफर करता है और ना ही वो सिस्टम को डैमेज करता है। ओके, व्हाई डू क्रैकर्स एग्जिस्ट? अब ये होते क्यों है क्रैकर्स? दे एग्जिस्ट बिकॉज ह्यूमन नेचर इज जस्ट सो फ्रीक्वेंटली ड्रिवन बाय टू डिस्ट्रॉय इंस्टेड ऑफ क्रिएट। अब ह्यूमन नेचर जो है ना उसमें एडवेंचरिज्म है और उसके अंदर लालच है और ह्यूमन नेचर के अंदर ये चीज है कि आपको बगैर किसी मेहनत के आपको प्रॉफिट ले लें और या बहुत ज्यादा प्रॉफिट ले लें, तो ये ह्यूमन नेचर है कि क्रिमिनल्स हर जगह मौजूद होते हैं। सिमिलरली देर आर साइबर रिलेटेड क्रिमिनल एज वेल, कंप्यूटर रिलेटेड क्रिमिनल एज वेल, सो देर ओनली मेन पर्पज इज टू गेट बेनिफिट, टू गेट प्रॉफिट विदाउट डूइंग लॉफुल वर्क। तो क्रिमिनल जिस तरह हमारे इर्द गिर्द भी हैं, अब जारी बात है लोग करप्शन भी करते हैं और लोग गलत तरीके से पैसा कमाते हैं, तो सिमिलरली क्रैकर्स का मकसद भी यही होता है कि वो बैंकिंग सॉफ्टवेयर या फिर ऑर्गेनाइजेशन के सॉफ्टवेयर या इंडिविजुअल लोगों के सॉफ्टवेयर में एंटर होके उनकी पर्सनल डिटेल हासिल करें, उनके क्रेडिट कार्ड की डिटेल या बैंक अकाउंट की डिटेल हासिल करें और उसको मलिशियस पर्पज के लिए यूज करें। दे आर यूज फॉर डिफरेंट पर्पजेज लाइक फॉर प्रॉफिट, जिस तरह मैंने बताया। अच्छा, अब सब कंपनीज ऑल्सो यूज देम फॉर डिसेबलिंग द कॉम्पिटिटर्स कंपनीज फॉर क्रैकिंग क्रेडिट कार्ड नंबर
ठीक है, अब इनका मकसद या तो एक तो प्रॉफिट लेना है और दूसरा क्रेडिट कार्ड नंबर्स वगैरह लेना है। आपको पता होगा कि अक्सर ये ईमेल्स आती हैं जिसके अंदर, जिसको आप समझते नहीं है कि ईमेल कहाँ से आई है और उसके अंदर कंटेंट्स की भी आपको समझ नहीं आती। तो ऐसी ईमेल को जब आप पढ़ते हैं तो उसके अंदर अक्सर अटैचमेंट होती है। वो अटैचमेंट अगर आप डाउनलोड कर लेते हैं तो वो एक एग्जी फाइल होती है जो कि ऑटोमेटिकली आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल हो जाती है। तो इसके पीछे बेसिकली एक क्रैकर बैठा होता है जिसने वो आपको ईमेल भेजी होती है। ईमेल अकाउंट्स लेना कोई मुश्किल काम नहीं है, ठीक है। आप लिस्ट ऑफ ईमेल अकाउंट्स गूगल के ऊपर से ले सकते हैं, किसी एक ऑर्गेनाइजेशन की वेबसाइट पर जाएं तो उन्होंने तो अपनी प्रोफाइल में ही सारे ईमेल्स लिखी हुई होती हैं, ठीक है। इसी तरह ईमेल इज गेटिंग एन ईमेल इज नॉट डिफिकल्ट। सो वंस अ क्रैकर हैज गॉट एक्सेस टू अ लॉट ऑफ ईमेल्स, देन व्हाट दे डू इज दैट दे प्रिपेयर एन ईमेल व्हिच कंटेन्स वायरस इन द अटैचमेंट एंड दे सेंड दैट ईमेल टू ऑल ईमेल्स, ठीक है। और फिर जो जो बंदा उसको खोलेगा और उस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करेगा तो दैट सॉफ्टवेयर विल स्टार्ट इंस्टॉलिंग इन योर कंप्यूटर ऑटोमेटिकली एंड वंस इट इज इंस्टॉल्ड इट विल स्टार्ट गिविंग अवे इंफॉर्मेशन टू आउटसाइड कंप्यूटर्स। तो वो आपके कंप्यूटर में से सर्च करेगा और उसे जहाँ क्रेडिट कार्ड या इस तरह की कोई इंफॉर्मेशन मिलेगी वो उसको बाहर ट्रांसपोर्ट करने की कोशिश करेगा थ्रू इंटरनेट। अब ये पहले ये इतना पॉसिबल नहीं था इंटरनेट के आने से पहले, लेकिन इंटरनेट की वजह से ये बड़ा आसान हो गया क्योंकि इंटरनेट का मतलब है कि यू आर ऑलवेज कनेक्टेड विद आउटसाइड वर्ल्ड, ओके, यू आर नॉट अलोन। फॉर एग्जांपल, इफ माय कंप्यूटर इज कनेक्टेड टू इंटरनेट इट मींस दैट इट इज कनेक्टेड टू मिलियंस ऑफ एंड मिलियन बिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स, ओके। नाउ आउट ऑफ दोज मिलियन और बिलियंस ऑफ कंप्यूटर देर कुड बी सम क्रैकर सिटिंग and they might send some data to your computer and then they start taking data from your computer. That is why some people advise that you should not keep sensitive information within your computer or you should not enter sensitive information while you are using internet. ठीक है, तो इंटरनेट का तो मतलब है कि बस आपका कनेक्शन बना हुआ, अब उसी कनेक्शन को ही क्रैकर्स यूज करते हैं और वो आपके सिस्टम के अंदर आते हैं क्योंकि उनके पास आने का रास्ता भी है और जाने का रास्ता भी है और डेटा को ले जाने का रास्ता भी है, बिकॉज इंटरनेट इज जस्ट अ वे, ठीक है। अब डिफरेंस बिटवीन हैकर्स और क्रैकर्स को हम देखें तो हैकर्स प्रोग्राम्स टू चेक इंटेग्रिटी ऑफ अदर प्रोग्राम्स। Thus, when hackers create program, it automatically checks remote machine security structure. अच्छा, अब प्रोग्राम क्रिएट करने का क्या मतलब है? एक तो हैकर्स या क्रैकर्स दोनों का ये काम होता है कि सिस्टम में एंटर होना है, तो समटाइम्स उन्हें सिस्टम में एंटर होने के लिए कुछ सॉफ्टवेयर भी बनाने पड़ते हैं, कुछ प्रोग्राम्स बनाने पड़ते हैं, क्योंकि आप डायरेक्ट एंटर नहीं हो सकते। आप क्या करते हैं, उन जब सॉफ्टवेयर को चलाते हैं तो वो सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिकली सिस्टम की सारी सिक्योरिटी को की जांच पड़ताल करते हैं और उसके अंदर जहां लूप होल्स होते हैं, वीकनेसेस होते हैं, वो प्रोग्राम्स आपको बता देते हैं। फिर जब उन्हीं वीकनेस के बेसिस पे फिर आप एंटर हो जाते हैं, या फिर ऐसे प्रोग्राम्स भी होते हैं जिनको आप रन करते हैं तो वो ऑटोमेटिकली उस सिस्टम के अंदर एंटर हो जाते हैं और फिर उसमें से डेटा उठाकर बाहर भेजना शुरू कर देते हैं। तो हैकर्स जो प्रोग्राम बनाते हैं उनकी उनकी इंटेग्रिटी, वो सिस्टम की इंटेग्रिटी चेक करने के लिए बनाते हैं और वो फिर बनाते हैं कि हम इस तरह का सॉफ्टवेयर बना रहे हैं, वो इस सिस्टम के ऊपर चलेगा और इस सिस्टम को वो इन इन एंगल से चेक करेगा और उनमें से डेटा उठाने की कोशिश करेगा। लेकिन अगर क्रैकर्स को देखें तो दे रेयरली मेक देयर ओन प्रोग्राम्स, इंस्टेड दे स्टील टूल प्रोग्राम्स फ्रॉम अदर्स। तो क्रैकर्स जो हैं वो इतने एक्सपर्ट नहीं होते जितने हैकर्स होते हैं, क्योंकि हैकर्स तो कंपनीज के एम्प्लॉयज होते हैं और वो एक्सपर्ट और इंटेलिजेंट पर्सन होते हैं जिन्होंने बहुत सारा टाइम सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में गुजारा होता है और सिस्टम्स के साथ गुजारा होता है, तो उन्हें सिस्टम की हर छोटी सी डिटेल भी पता होती है। लेकिन क्रैकर्स जो होते हैं वो शॉर्ट टर्म प्रॉफिट गेनर्स होते हैं और उनका मेन मकसद होता है टू गेट सम शॉर्टकट मनी एंड टू गेट सम मनी इंस्टेंटली। तो उसके लिए वो क्या करते हैं, उनको नॉलेज भी होता है, डेफिनेटली सम ऑफ देम आर एज एक्सपर्ट एज हैकर्स, बट मेजॉरिटी ऑफ देम आर नॉट एज एक्सपर्ट। सो व्हाट दे डू इज दैट दे स्टील प्रोग्राम्स
from hackers' websites or from internet, the some other websites, and they look at those programs, that how those programs work, and then they install those program or send those program to those computers on which they want to have some kind of attack. اب اس کے اندر اگر آپ نے بلکہ اس طرح کے پروگرام جو ہیں وہ آن لائن بھی موجود ہیں, اب اگر آپ آن لائن پہ جائیں اور لکھیں کہ پاسورڈ کریکر سافٹ ویئر, تو آپ ایزیلی ایک پاسورڈ کریکر سافٹ ویئر ہوگا جو انسٹال کر لیں گے, وہ کیا کرتا ہے کہ وہ کسی دوسرے بندے کا پاسورڈ آپ کو کریک کر کے دے دیتا ہے. اب یہ کس نے بنایا ہے, ٹھیک ہے, یہ مے بھی کسی ہیکر نے بنایا ہو, ٹھیک ہے, صرف سسٹم کی سیکیورٹی چیک کرنے کے لیے, لیکن آج کل وہ کریکرز کے پاس بھی ہیں اور باقاعدہ انٹرنیٹ پہ بھی لوگوں نے رکھا ہوا ہے اور لوگ اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے یوز بھی کرتے ہیں. تو جو پاسورڈ کریکرز پروگرام ہے یہ ایک پروگرام کی ایگزامپل ہے جو کہ ہیکنگ میں یوز ہوتا ہے اور کریکنگ میں یوز ہوتا ہے. تو کریکرز کا کام یہی ہوتا ہے کہ اس طرح کے پروگرامز کو انٹرنیٹ سے ڈاؤن لوڈ کرنا یا چوری کرنا دوسری ویب سائٹ سے, اینڈ دین دے رن دوز پروگرامز آن سم کمپیوٹرز, اینڈ دین دے اسٹیل ڈیٹا اور منی فرام دوز کمپیوٹرز. اچھا, اب ہیکرز میں دے آلویز ڈو کنسٹرکٹیو ورک, تو ہیکرز کا یہی کام ہے کہ انہوں نے ہمیشہ اس کمپنی کے بینیفٹ کے لیے کام کرنا ہے اور انہوں نے وہ کام کرنا ہے کہ جس کو جو ان کو اسائن کیا گیا. فار ایگزامپل انہوں نے صرف یہ خیال رکھنا ہے کہ سسٹم سیکیور ہے کہ نہیں ہے, تو اس کے اندر وہ ان کا مقصد کبھی بھی ڈیٹا کو چوری کرنا اور سم کائنڈ آف سیکیورٹی بریچ نہیں ہوتا. سو وٹ دے آلویز وانٹ ٹو ڈو از ٹو گیٹ ان ٹو دا سسٹم اینڈ لک ایٹ دا لوپ ہولز اینڈ ویکنیسز آف دا سسٹم. اچھا, اب جب کریکرز کی بات کریں تو دے کریٹ نتھنگ اینڈ دے جسٹ ڈسٹروائے مچ, تو ان کا صرف یہی کام ہے کہ دے جسٹ گیٹ ان ٹو دا سسٹم اینڈ دے فائنڈ آؤٹ دوز لوپ ہولز, اینڈ ونس دے ہیو فاؤنڈ دوز لوپ ہولز دے گیٹ ان ٹو دوز لوپ ہولز اینڈ دین دے اسٹیل ڈیٹا اور دے اسٹیل منی اور دے اسٹیل سینسیٹیو کائنڈ آف انفارمیشن فرام دا سسٹم. تو یہ ہے کریکرز کا. تو اس میں اب آپ کو اوپنلی پتا چل گیا ہوگا کہ ہیکرز اور کریکرز دونوں کا کام سیم ہے, ٹھیک ہے, لیکن ان کا نام صرف اس لیے ڈفرینٹ ہے کیونکہ ان کے مقصد ڈفرینٹ ہیں, ان کی نیتیں ڈفرینٹ, ٹھیک ہے. تو اگر جو پازیٹیو ہوگا اسے ہیکر کہیں گے اور جو نیگیٹو ہوگا اسے کریکر کہیں گے. اب اس میں ہیکنگ کے اندر کون کون سے آپریٹنگ سسٹمز جو ہیں وہ یوز کیے جاتے ہیں, اس میں سن ہے, یونکس ہے, اور مائکروسافٹ کے جتنے آپریٹنگ سسٹم ہیں میجورٹی جو ہیں وہ ونڈوز آپریٹنگ سسٹمز ہیں وہ استعمال ہوتے ہیں. سن کے اندر ہیکرز یوز آئیدر سولرک x86 اور SCO ایز اے پلیٹ فارم. دس از بیکاز دیز پروڈکٹس آر لائسنسڈ ویئر اینڈ دے کین ایزلی بی اوبٹینڈ. اچھا, اب جو سن مائکرو سسٹمز ہیں اور سن کمپیوٹر جو ہیں ان کے اندر سن کا آپریٹنگ سسٹم یوز ہوا ہوتا ہے, تو اس کے اندر جو ہے نارملی جو ہیکرز یوز کرتے ہیں وہ سولرک x86 یوز کرتے ہیں کیونکہ یہ لائسنس سافٹ ویئر ہے, لائسنسڈ آپریٹنگ سسٹم ہے, یہ مارکیٹ سے ایک تو آسانی مل جاتا ہے, اور پھر ان کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ یہ اس آپریٹنگ سسٹم کو مارکیٹ سے لے کر اپنے سسٹمز پہ انسٹال کر کے پھر وہ اس کی سٹڈی کرتے ہیں. اب سولرک x86 میں یہ باتیں بھی سامنے آئی تھیں کہ اس کے اندر کافی لوپ ہولز تھے, ویکنسز تھیں جب یہ شروع میں اس کے جو ایڈیشنز آئے تھے, تو ان کے اندر سیکیورٹی اتنی پراپرلی مینٹین نہیں ہوتی تھی. تو ہیکرز نے کیا کیا, اور سنس دے ور ایزیلی اویلیبل ان دا مارکیٹ سو دے باٹ اٹ فرام مارکیٹ اینڈ دین دے اسٹارٹیڈ اسٹڈیئنگ اٹ اینڈ دے اسٹارٹیڈ فائنڈنگ آؤٹ ویکنسز آف دا سسٹم. پھر ان کو جو ویکنسز ملی ہیں پھر وہ انہوں نے دیکھا کہ مارکیٹ کے اندر کارپوریشنز یا آرگنائزیشن کون کون سی ایسی ہیں جنہوں نے سن کا سولرک x86 انسٹال کیا ہوا ہے. تو پھر اب جب آپ کے پاس سولرک x86 ہے اور آپ نے اس کی تمام ویکنسز اور کمزوریاں دیکھ لی ہیں, تو جب ایک اور سسٹم پہ یہ ایسا ہی آپریٹنگ سسٹم ہوگا تو انہی ویکنسز کو یوز کرتے ہوئے اندر گھسنا آسان ہوگا. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے ایک چور نے اگر کسی گھر کے اندر چوری کرنی ہے اور اس کا ایک لاکنگ سسٹم ہے یا لاک لگا ہوا ہے, تو وہ ویسا ہی لاک پہلے خرید لے اور یا اس طرح کا لاکنگ سسٹم پہلے خرید لے اور گھر کے اندر بیٹھ کے پہلے اس کو فلی اسٹڈی کرے,
और उसके मुख्तलिफ तरीके देखे कि इस लॉक को तोड़ना कैसे और जल्दी कैसे तोड़ना है, क्योंकि ये जितने भी क्रिमिनल काम होते हैं इनके अंदर इनके पास टाइम कम होता है और विद इन दैट शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम दे हैव टू परफॉर्म देयर जॉब एंड दे गेट इन टू द सिस्टम। तो इसी तरह वो चोर बैठ के घर बैठ के देखेगा कि उस लॉक को मैं कैसे तोड़ सकता हूँ और जल्दी कैसे तोड़ सकता हूँ और कौन कौन से तरीके, और वो अपनी ऑप्शंस भी देखेगा ए बी सी डी कि अगर ए फेल हो जाए तो बी करूं, बी फेल हो जाए तो सी। तो जब वो फिर चोरी करने के लिए पहुंचेगा तो वो फुली प्रिपेयर्ड होगा और वो इंस्टेंटली वही काम करेगा जो उसने घर पे प्रैक्टिस के दौरान किया था। तो ये हैकिंग भी इज, हैकिंग एंड क्रैकिंग इज सेम, दैट फर्स्ट यू स्टडी दैट ऑपरेटिंग सिस्टम and you get full knowledge of that operating system and you look at it from different perspective ki agar iske andar main ye wala program install karu to ye kaise react karega, ye wala karu to kaise karega, aur agar ye different react karta hai to main iske liye kaun sa software banau ya chhota sa program banau jo iske andar mujhe ghusne mein help kare aur iske jo security policies hai unko break karne mein help kare। to wo chote program bana ke pehle उन ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर इम्प्लीमेंट करते हैं और फिर वो देखते हैं कि ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम मार्केट के अंदर कहाँ कहाँ इंस्टॉल हुआ हुआ है, या वो थ्रू ऑनलाइन देखते हैं, क्योंकि टू फाइंड आउट ऑपरेटिंग सिस्टम इज वेरी इजी। मैंने आपको पहले भी बताया था कि छोटे छोटे से सॉफ्टवेयर होते हैं, प्रोग्राम्स होते हैं जो कि आप वेबसाइट्स के थ्रू आपके सिस्टम में आ जाते हैं और वो ईजिली आपके सिस्टम की इंफॉर्मेशन बाहर ले जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल वो ये भी बता देते हैं कि आप कौन सा ब्राउजर यूज कर रहे हैं, उसका कौन सा एडिशन है, उसका वर्जन कौन सा है। वो ये भी बता देते हैं कि आपका ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है, उसका कौन सा वर्जन चल रहा है, ठीक है। वो फुल कंप्लीट इन्फॉर्मेशन, वो इवन ये भी बता देते हैं कि आपके सिस्टम पे एंटीवायरस कौन सा इंस्टॉल हुआ हुआ है और उसके कौन सी अपग्रेडेशन है और उसका कौन सा वर्जन चल रहा है। तो दे टेक ऑल काइंड ऑफ इन्फॉर्मेशन फ्रॉम योर सिस्टम इजिली। तो इस तरह के, और अगर एक सॉलरिक x86 वाला बंदा है और उसको उसने उसको अच्छी तरह स्टडी किया हुआ है, देन ही और शी कैन इजिली गेट इन टू अनदर सिस्टम विच हैज गॉट सॉलरिक x86 और वो छोटे से प्रोग्राम भेज के ये फाइंड आउट कर सकता है कि अगर यही ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल है तो वो उसको एक्सेस कर ले। तो सन के अंदर जो सबसे ज्यादा जो इंसिडेंसेस हुए हैं वो इसी ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर हुए हैं, और इसकी वजह भी यही थी कि एक तो इसको कमजोर बनाया गया था और इसके अंदर ऐसी कोड के अंदर बातें थी जिनको ब्रेक करना आसान था, इसके अंदर सिक्योरिटी वेल मेंटेन्ड नहीं थी, तो हैकर्स ने इसको काफी इस्तेमाल किया। सिमिलरली यूनिक्स, अब यूनिक्स जो ऑपरेटिंग सिस्टम है अगर आपको पता हो तो 80s से पहले दुनिया में यूनिक्स ही यूज होता था मेजॉरिटी, ठीक है। यूनिक्स जो है बेसिकली कमांड बेस्ड होता था, अभी तो गुई आ गई है, यूनिक्स में भी गुई आ गई है, तो कमांड बेस्ड हुआ करता था कि आप कमांड्स के थ्रू जो अपने एक्शंस जो है कंप्यूटर पे परफॉर्म करते थे। अगर आपने कभी CMD यूज की हो या कमांड प्रॉम्प्ट यूज किया हो तो उसके अंदर आप कमांड लिखते हैं और कमांड के थ्रू आप वो सारे काम कर लेते हैं जो आप माउस और कीबोर्ड के थ्रू करते हैं। फॉर एग्जांपल आप कमांड के थ्रू किसी फोल्डर के अंदर भी एंटर हो जाते हैं, या कोई एक नई फाइल भी लिख सकते हैं आप कमांड्स को यूज करते हुए, या ये देख सकते हैं कितने फोल्डर्स हैं कंप्यूटर में, कितनी हार्ड ड्राइव्स हैं, उनकी क्या क्या नाम है, तो एवरी डिटेल यू कैन फाइंड आउट ओके यूजिंग कमांड्स। तो ये जो आपके कमांड प्रॉम्प्ट है कंप्यूटर के अंदर, ये बेसिकली डॉस पे बेस करता है, MS-DOS जो कि माइक्रोसॉफ्ट ने सबसे पहला ऑपरेटिंग सिस्टम बनाया था वो कमांड बेस्ड ही बनाया था, क्योंकि उन दिनों में कमांड बेस्ड ही हुआ करते थे। 1984 के अंदर एप्पल ने सबसे पहला ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, जिसको GUI भी कहते हैं, वो इंट्रोड्यूस करवाया, और उसके बाद फिर ग्राफिकल यूजर इंटरफेस की ही रूटीन चल पड़ी, क्योंकि उसके बाद MS-DOS जो बिल गेट्स का है माइक्रोसॉफ्ट कंपनी जो है, वो पहले MS-DOS में सिर्फ कमांड प्रॉम्प्ट यूज किया करते थे, लेकिन उन्होंने एप्पल की देखा देखी 87 के अंदर उन्होंने अपना पहला विंडोज 3.1 जो है वो लॉन्च किया, जो कि GUI बेस्ड था, जो कि उसी तरह की GUI थी, यानी GUI से मुराद ये है कि आपको हर चीज अपने सामने नजर आती है, फोल्डर की एक शक्ल नजर आती है, फोल्डर को ओपन करेंगे उनके अंदर कौन कौन सी फाइल्स पड़ी हैं वो नजर आती हैं, और ये काम आप सारा कीबोर्ड और माउस के थ्रू कर सकते हैं, या कोई और पॉइंटिंग डिवाइस अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसके थ्रू कर सकते हैं, इसको GUI कहते हैं। तो जो यूनिक्स था बेसिकली उस दौर में
एमएस डॉस भी इसलिए बना था क्योंकि वो यूनिक्स को देख के बना था, यूनिक्स कमांड प्रॉम्प्ट हुआ करता था। और ये जितनी बड़ी सिस्टम्स होते थे, जितनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस होती थी, उनके अंदर मिनी फ्रेम और मेन फ्रेम कंप्यूटर्स लगे होते थे, वो सब कंप्यूटर्स जो होते थे वो यूनिक्स ही यूज करते थे। और यूनिक्स यूज टू बी कंसिडर्ड अ वेरी सिक्योर ऑपरेटिंग सिस्टम, क्योंकि ये उस दौर के अंदर चूंकि सिर्फ कॉरपोरेशंस ही कंप्यूटर यूज करती थी, कंप्यूटर का साइज इतना बड़ा होता था कि इंडिविजुअल लोग कंप्यूटर इस्तेमाल नहीं करते थे, तो बिग कॉरपोरेशंस यूज करती थी, जिस तरह कोई बड़ी एयरलाइन कंपनी हो गई या किसी तरह के कोई बैंक हो गया या डेटा रिकॉर्डिंग कंपनी होगी नादरा की तरह की, तो इस तरह के जो ह्यूज कॉरपोरेशंस होती थी सिर्फ वही कंप्यूटर यूज करती थी, बाकी तो सब मैनुअल काम हुआ करता था। तो उन कंप्यूटर्स के अंदर यूनिक्स इम्प्लीमेंट होता था और फिर उन उन कंप्यूटर्स को और उन ऑर्गेनाइजेशन को जो सबसे बड़ा कंसर्न होता था वो सिक्योरिटी होता था कि ये सिक्योर होना चाहिए। तो इसलिए यूनिक्स जो है उसने तरक्की की और उसके अंदर सिक्योरिटी की जो पॉलिसीज इंप्लीमेंट हुई वो सबसे अच्छी थी। तो अब यूनिक्स को सबसे पहले हैकर्स ने इस्तेमाल करना शुरू किया क्योंकि उन्होंने देखा बैंकिंग के अंदर जितने भी सिस्टम्स हैं उनकी जो अंडरलाइंग ऑपरेटिंग सिस्टम चल रहा है वो यूनिक्स चल रहा है, ठीक है। अब ये बड़ा पॉपुलर प्लेटफॉर्म था हैकर्स और क्रैकर्स के दरमियान, और उसकी एक वजह और भी थी कि इसमें लो ओवरहेड है, यानी इसके अंदर इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ती, ठीक है, क्योंकि ये कमांड प्रॉम्प्ट बेस्ड था, तो कमांड प्रॉम्प्ट के अंदर टू द पॉइंट आप कमांड जो लिखा करते थे उससे आप उसको क्रैक करने में आसानी मिला करती थी। आजकल जो है जो गुई बेस्ड है दे आर मोर सिक्योर एंड देर इज द सिक्योरिटी इम्प्लीमेंटेशन इज वे बेटर देन दोज ओल्ड सिस्टम। वी कैन रन लिनक्स ऑन अ पॉल्ट्रे 386 एंड गेन गुड परफॉर्मेंस। अब यूनिक्स के बाद फिर लिनक्स आया। अब लिनक्स इज बेसिकली न्यू ऑपरेटिंग सिस्टम विच वॉज बेस्ड ऑन यूनिक्स, और ये 1990 में एक लिनस बंदा था उसने बनाया था, तो ये उसके नाम का शॉर्ट मुखफफ और फिर साथ में यूनिक्स का थोड़ा सा मुखफफ, तो ये मिलाकर एक एक्रोनिम बनाया हुआ है लिनक्स। तो जो लिनस था वो बेसिकली एमएससी कंप्यूटर साइंस पढ़ रहा था हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में 1990 में, तो वो यूनिक्स के ऊपर काम किया करता था, यूनिक्स में सी प्रोग्रामिंग किया करता था, तो वो बड़ा परेशान होता था क्योंकि यूनिक्स जो था वो टोटली कमांड बेस्ड था। तो उसके जहन में आया क्यों ना यूनिक्स को भी यूनिक्स का ऐसा वर्जन बनाया जाए जो कि गुई बेस्ड हो, क्योंकि उस दौर में विंडोज 3.1, 3.2, 3.3 मार्केट में आ चुके थे एंड दे वर ऑल गुई बेस्ड। सिमिलरली देर वर कंप्यूटर्स फ्रॉम एप्पल विच वर ऑल गुई बेस्ड। सो गुई बेस्ड वॉज प्रोग्रामिंग, गुई वॉज बिकमिंग मोर पॉपुलर एंड गुई बेस्ड सिस्टम वॉर बिकमिंग मोर पॉपुलर एंड पीपल वर टेकिंग लॉट ऑफ इंटरेस्ट इन दैट। सो ही थॉट वाई नॉट यूनिक्स बिकम्स गुई बेस्ड सिस्टम एज वेल। सो रादर देन working on the Unix, he prepared a totally new system which was actually based on Unix but it had GUI capabilities as well. तो अब जो Linux के program है वो आप Unix पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि Linux उसी पे base करता है। तो आप Linux के अंदर program बनाए जो कि hackers यही काम करते हैं, तो वो लिनक्स को यूज करते हुए सॉफ्टवेयर्स लिखते हैं, छोटे प्रोग्राम्स लिखते हैं, और जब वो यूनिक्स पे रन करते हैं तो वो बड़े आसानी से रन हो जाते हैं, और फिर वो लिनक्स के अंदर चूंकि लिखना आसान गुई, फिर वो यूनिक्स के ऊपर चलना आसान क्योंकि वो लिनक्स यूनिक्स को समझता है, तो फिर यूनिक्स के अंदर एंट्री भी आसान हो जाती है और एक्सेस भी आसान हो जाता है। एंड दिस इज अ रीजनेबल वे ऑफ डूइंग दैट हैकिंग एज वेल। माइक्रोसॉफ्ट जो है दिस सपोर्ट्स मेनी सिक्योरिटी टूल्स दैट कैन बी यूज्ड टू अटैक रिमोट मशीन्स। अब माइक्रोसॉफ्ट जो है बेसिकली ये इतना सिक्योर नहीं है, ठीक है, इवन यूनिक्स के अंदर भी लोग चले जाते हैं लेकिन यूनिक्स इज वे बेटर सिक्योर एंड इवन लिनक्स इज सिक्योरर देन माइक्रोसॉफ्ट। माइक्रोसॉफ्ट की जो विंडोज है बेसिकली तो ये कमर्शियल यूज के लिए बनाई गई थी, ठीक है, ये घरों के अंदर इस्तेमाल होने के लिए बनाई गई थी और इंडिविजुअल्स के इस्तेमाल के लिए थी। तो इसके लिए जब इसको कॉरपोरेशंस में इंस्टॉल किया जाता है तो इनकी सिक्योरिटी जो है वो इतनी स्ट्रांग नहीं है क्योंकि उसका मकसद ही शुरू में इंडिविजुअल यूजर्स और होम यूजिंग
के लिए था, तो कॉरपोरेशंस इसीलिए इसको प्रेफर नहीं करती। फ्रंट एंड पे तो ये प्रेफर हो जाता है कि फ्रंट एंड में जो फ्रंट डेस्क हैं, जहां पर सिंपल डेटा एंट्री है या इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग है, तो वहां पर तो ऑपरेटिंग सिस्टम अगर विंडोज हो तो ठीक है, लेकिन बैक एंड पे जहां पे आपका सिक्योर डेटा बेस इम्प्लीमेंट हुआ हुआ है या उसके अंदर कोई बिजनेस लॉजिक्स है तो या फिर कोई सेंसिटिव क्रिटिकल डेटा इंस्टॉल्ड है, तो एट दैट पॉइंट दे नॉर्मली यूज यूनिक्स। इसीलिए सर्वर्स जो होते हैं, क्योंकि सर्वर्स वो सेंट्रल कंप्यूटर्स होते हैं जिनके साथ क्लाइंट्स आके अटैच होते हैं, ठीक है, और सेंट्रल जो सर्वर्स होते हैं उन्हीं के अंदर ही मेन डेटा होता है। फॉर एग्जांपल ये जो बैंक्स हैं, इन सब के सेंट्रल सर्वर्स मौजूद हैं और उन सर्वर्स के ऊपर तमाम रिकॉर्ड पड़ा हुआ है। अगर आप किसी बैंक में जाएं तो आपने देखा होगा कि आजकल वो कंप्यूटर के थ्रू ही सारा काम करते हैं, तो अगर आपका एक अकाउंट नंबर है तो वो उनके, क्योंकि आपने बैंक्स के बाहर पढ़ा होगा ऑनलाइन बैंकिंग, तो ऑनलाइन बैंकिंग ही यही है। एक तो ऑनलाइन बैंकिंग इस पर्सपेक्टिव में यूज होती है कि आप घर से बैठ के अपना अकाउंट खोलें, ऑनलाइन बैंकिंग बैंकिंग के हवाले से भी है कि बैंक्स ने अपना जो डेटा है वो सर्वर्स पे रख दिया, वो सर्वर किसी एक जगह पे पड़ा होता है, फॉर एग्जांपल कराची में पड़ा है या लाहौर में पड़ा है, एक सम सेंट्रल लोकेशन पे पड़ा है, तो बाकी क्लाइंट्स हैं। अब बैंक्स के अंदर जो लोग बैठे हुए हैं वो सिंपली क्लाइंट्स हैं और उनके आगे कंप्यूटर पड़ा है, ठीक है, उस कंप्यूटर में तो विंडो हो सकती है और मे बी आपने बैंक्स में देखी भी हो कि उनके अंदर नॉर्मली विंडोज ही होती है, क्योंकि वो सिर्फ डेटा एंट्री के लिए यूज होता है या सिर्फ आपका आपके अकाउंट्स की डिटेल्स देखने के लिए यूज हो रहा है, लेकिन वो जब आपका अकाउंट नंबर उसमें एंटर करते हैं तो उसकी रिक्वेस्ट सर्वर को जाती है, चाहे वो कराची पड़ा है लाहौर पड़ा है, उस सर्वर के अंदर इसका मतलब है सारी इंफॉर्मेशन, तमाम अकाउंट्स की इंफॉर्मेशन पड़ी है, ठीक है, और फिर जब वो रिक्वेस्ट सर्वर पे जाती है फिर वहां से डेटा उठ के आता है आपके अकाउंट का और बैंक के अंदर नजर आता है, तो इसको क्लाइंट सर्वर एनवायरनमेंट कहते हैं। तो इस क्लाइंट सर्वर में क्लाइंट साइड पे नॉर्मली लोग माइक्रोसॉफ्ट यूज करते हैं क्योंकि इसका यूजेज आसान है, क्योंकि बैंक के अंदर जो मुलाजमीन बैठे होंगे डेटा एंट्री के लिए दे आर नॉट वेरी गुड आईटी लिटरेट पीपल, सो दे हैव वेरी लिटिल नो हाउ ऑफ कंप्यूटर, सो दे जस्ट वांट टू यूज कंप्यूटर टू एंटर डेटा, सो दे डोंट नो मच अबाउट दैट। दैट इज व्हाई विंडोज इज द बेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम फॉर सच काइंड ऑफ पीपल, कि जिनको ज्यादा एक्सपर्टीज की जरूरत ना हो, तो वो सिंपली अपना डेटा एंटर करते हैं, लेकिन ऑन द बैक एंड ऑन दैट सर्वर सिंस अ क्रिटिकल डेटा इज सिटिंग देयर एंड ऑल द इंफॉर्मेशन अबाउट ऑल द अकाउंट्स इज देयर, सो दैट इज वेरी, दैट सिस्टम हैज टू बी वेरी सिक्योर, दैट इज व्हाई प्रोबेबली मोस्ट ऑफ द टाइम यूनिक्स इज इंस्टॉल्ड ऑन दोस सर्वर, ठीक है, तो इधर से रिक्वेस्ट जाएगी वहां से आ जाती है। तो अब दिस सपोर्ट्स मेनी सिक्योरिटी टूल्स दैट कैन बी यूज्ड टू अटैक रिमोट मशीन। अब चूंकि ये सिर्फ इंडिविजुअल्स के लिए बना था और होम यूज के लिए बना था, तो अब अगर आप कोई ऐसा प्रोग्राम बनाते हैं जो कि सिक्योरिटी को आसानी से ब्रीच कर दे, तो विंडो उसको बड़ी आराम से सपोर्ट कर लेती। जिस तरह मैंने पिछली स्लाइड में आपको बताया कि यूनिक्स को ब्रेक इन करने के लिए लिनक्स में प्रोग्राम बनाए जाते हैं, ठीक है, और फिर वो यूनिक्स के ऊपर आसानी से चल जाते हैं और यूनिक्स का डेटा उठा लेते हैं, क्योंकि वो दोनों की अंडरलाइंग टेक्नोलॉजी तो सेम है, लिनक्स के नीचे भी यूनिक्स ही काम कर रही है, लेकिन इसके अंदर फिर इसी के अंदर आप बैठ के छोटे छोटे प्रोग्राम्स बना दें तो विंडो उसको बड़े आराम से सपोर्ट कर देती है, उसको रोकती नहीं है। जिस तरह मैंने पहले बताया था विंडो का अपना डिफेंडर भी होता है, फायरवॉल भी होता है, लेकिन अगर ऐसे प्रोग्राम सिक्योरिटी को ब्रीच करने वाले विंडोज में बनाए जाए तो विंडोज उसको आराम से अलाउ कर देती है। इट हैज एडवांस टूल फॉर नेटवर्किंग एज वेल। अब चूंकि ये नेटवर्किंग के साथ भी ज्यादा अटैच होती है, ठीक है, तो इसके अंदर विंडो के अंदर बैठ के यानी माइक्रोसॉफ्ट के विंडोज में क्रैकिंग करना और हैकिंग करना इज कंपैरेटिवली वे इजियर देन डूइंग इट इन यूनिक्स और इवन इन लिनक्स, ठीक है। तो अब ये क्रैकर्स और हैकर्स जो है वो विंडोज को इसीलिए प्रेफर करते हैं, और फिर विंडोज जो है वो मेजॉरिटी लोगों के कंप्यूटर्स में विंडो ही इंस्टॉल हुई है पूरी दुनिया में, तो जो ऑनलाइन क्रैकर्स होते हैं वो इसी को प्रेफर करते हैं कि वो इंटरनेट के जरिए विंडो के रिलेटेड सॉफ्टवेयर बनाए जो कि फिर इसके ऊपर आके आसानी से चल जाएं क्लाइंट की साइड पे और लोगों के कंप्यूटर्स पे आराम से चल जाएं, और फिर वो उसके अंदर से पर्सनल डेटा उठा लें या उसके अंदर कोई वायरस इंस्टॉल करना हो तो वो आराम से कर लें। तो इसीलिए मेजॉरिटी ऑफ द हैकर्स एंड क्रैकर्स आर
preferring Windows nowadays. तो आज का हमारा लेक्चर हम इधर कंक्लूड करते हैं. तो मैं आपको एक शॉर्ट रीकैप दे देता हूं कि आज के लेक्चर में हमने क्या क्या पढ़ा. सबसे पहले तो हमने हैकिंग की बात की कि हैकिंग क्या होती है, और फिर हैकिंग की डिटेल में जाने से पहले आई टोल्ड यू अबाउट व्हाट सिक्योरिटी इज. आई टोल्ड यू दैट सिक्योरिटी इज नॉट ओनली इम्प्लीमेंटिंग सम सॉफ्टवेयर, एंटीवायरस सॉफ्टवेयर और सम यूजर पासवर्ड. सो दीज आर वेरी बेसिक थिंग्स. बेसिकली सिक्योरिटी इज अ बिगर फेनोमेना विच हैज गॉट ऑल द लॉज एंड पॉलिसीज विच आर यूज टू इम्प्लीमेंट सिक्योरिटी. ठीक है, और उसके अलावा फिर यूजर्स के राइट, उनकी liabilities और उनका behavior with the while they are interacting with the system, ये सारी चीजें security के अंदर matter करती हैं. और इन सारों को देखते हुए security की पहले policy बनाई जाती है, उसके rules बनाए जाते हैं, और फिर उनकी implementation होती है system के ऊपर. सबसे पहले तो ये identify किया जाता है ना कि security की जरूरत क्यों है और किन areas में जरूरत है जिस software के ऊपर आप security implement कर रहे हैं. फिर हमने बात की हैकिंग की कि हैकिंग क्या होती है. हैकिंग बेसिकली इज अ वे ऑफ गेटिंग इनटू अ सिस्टम विदाउट ऑथराइजेशन. ठीक है, अगर आपके पास यूजर नेम पासवर्ड नहीं भी है एंड यू आर ट्राइंग टू गेट इनटू द सिस्टम, बट द पर्पस ऑफ हैकर्स इज टू गेट इनटू द सिस्टम टू फाइंड आउट लिमिटेशंस, वीकनेसेस एंड लूप होल्स विच आर प्रेजेंट इन द सिस्टम. सो दैट विद द आइडेंटिफिकेशन ऑफ दीज लूप होल्स, programmers could be asked to change that system so that some intruder should not come into the system or some hacking should not be performed by criminals. अब हैकिंग बाय क्रिमिनल जो होती है उसको क्रैकिंग कहा जाता है. तो फिर मैंने क्रैकिंग के मतलब भी बताया कि बोथ हैकिंग एंड क्रैकिंग इज द सेम थिंग एज फॉर एज देयर वर्किंग इज कंसर्न्ड एंड द वे दे ऑपरेट ऑन द सेम लेवल. But their purpose is different, their intentions are different. ठीक है, hackers positive होते हैं और cracker negatives होते हैं, negative people होते हैं. फिर हमने वो operating system देखे जिनके through hacking और cracking is very common. उसके अंदर हमने Unix को देखा, फिर हमने Linux के perspective से बात की, फिर हमने Microsoft को देखा और हमने बताया कि Unix और Linux जो है वो they are more powerful than Microsoft Windows. And Unix and Linux can maintain the security way better than Microsoft Windows because they are command prompt, and when they were started their only purpose to work into those operating system was to have a secure system because they are normally used by servers and bigger corporations whose data is very critical and sensitive. Or Windows jo hai, this is normally used by home users. That is why it is very easy to break into Windows and to do hacking or cracking. So this concludes our today's lecture. We will continue with hacking in the next lecture. Tab tak ke liye Allah Hafiz.